अग्रीमेंट का दूसरा क्लॉज, जो प्लेयर खेलने से मना करेगा एलिमिनेट कर दिया जाएगा। अग्रीमेंट का क्लॉज 3 कहता है कि अगर प्लेयर्स की मेजॉरिटी चाहे तो खुद ये गेम भी खत्म हो सकता है। क्या मैंने सही कहा? बिल्कुल सही। तो फिर हम सबको वोट करने दीजिए। अगर मेजॉरिटी प्लेयर्स यहां से जाना चाहते हैं तो आप बिना रोक टोक के उन्हें जाने देंगे। अग्रीमेंट का क्लॉज नंबर 3, अगर प्लेयर्स की मेजॉरिटी चाहे तो ये गेम खत्म हो सकती है। मैंने सही कहा ना? बिल्कुल सही कहा। तो अभी इसी वक्त तुम यहाँ वोटिंग करवाओ। जैसी आपकी मर्जी। किरण, मुझे माफ कर।